हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ इज गुड। आज हम देखेंगे डिश वॉशर के कितने फंक्शंस है, फंक्शंस में क्या क्या साइकिल्स दी गई है, क्या कॉम्बिनेशंस में आप साइकिल रन कर सकते हो, ये सब आज हम डिटेल में देखेंगे। बहुत सारे लोगों को क्वेश्चंस होते हैं, यूजुअली लेडीज को बहुत क्वेश्चंस होते हैं कि बाबा मेरे बर्तन बहुत सारे ऑयली है, हम ज्यादा ऑयली चीजें खाते हैं, कढ़ाइयाँ बहुत ऑयली होती है, तो ऐसे में हम कौन सी साइकिल यूज कर सकते हैं। अगर बर्तन बहुत कम है तो कौन सी साइकिल यूज करें। तो अलग अलग डिफरेंट साइकिल्स दी गई है, बहुत सारे कॉम्बिनेशंस दी गई है, स्टीम, हीट, तो काफी सारे हमें ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आपके बर्तन बहुत कम है तो हाफ लोड का ऑप्शन दिया गया है। अगर आपको एक्सप्रेस चाहिए, मतलब जल्दी जल्दी फटाफट चाहिए, तो आपको कोई बर्तन चाहिए तो उसका भी ऑप्शन दिया गया है। तो ये सब डिटेल एक्सप्लेनेशन मैंने इस वीडियो में दिया है। आई होप आपको ये समझ आए और आपको इसका फायदा हो जाए। चलिए देखते हैं फंक्शंस डिटेल में। ये आप देख सकते हैं स्विच, ये है पावर स्विच है। देखिए अभी मैंने स्टार्ट कर दिया, ये पावर ऑन एंड ऑफ होता है। साइकिल खत्म होते ही ये मशीन ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ होती है। अगर कुछ इलेक्ट्रिकल इशू हो तो ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ, ये मशीन स्विच ऑफ होती है, फिर से पावर आते ही मशीन ऑटोमेटिकली स्टार्ट होती है और साइकिल को रेज्यूम करती है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखते हैं क्या क्या साइकिल्स अवेलेबल है। आप ये बैंड में देख सकते हो, ये पूरा बैंड है, ये स्टीम साइकिल्स का बैंड है, ये एफिशिएंसी ऑप्शन है, ये परफॉर्मेंस ऑप्शन है और ये कुछ छोटे छोटे एक्स्ट्रा फंक्शंस दिए गए हैं। ये ऑटो फंक्शन है, आप देख सकते हो। ये मशीन डिसाइड करता है कि कितना टाइम लेगा, डिपेंडिंग आपने कितने बर्तन रखे हैं और कितने ये बर्तन सॉइल या कितने झूठे हैं। सो मशीन डिसाइड करता है और अपने हिसाब से टाइम सेट करता है। नेक्स्ट है इंटेंसिव। इंटेंसिव है जहां आपके बर्तन काफी ऑयली हो या बहुत स्टेन हो, तो ये आप इंटेंसिव साइकिल यूज कर सकते हो। उसके बाद आता है डेडिकेट। ये साइकिल आप चीनी बर्तन होते हैं, डेडिकेट बर्तन होते हैं, कांच के होते हैं, ऐसे बर्तन आपको धोने हैं तो ये ऑप्शन आप चूज कर सकते हो। नेक्स्ट है रिफ्रेश। जब आपके नए बर्तन हैं या जो अनयूज्ड बर्तन हैं, काफी टाइम से आपने कोई बर्तन यूज नहीं किया है, सिर्फ एक धो के निकालना है, इसके लिए आप ये ऑप्शन यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट साइकिल है इको साइकिल। दिस इज द बेस्ट एनर्जी सेवर ऑप्शन, जहां एनर्जी सेव होती है, वाटर कंजम्पशन कम होता है, मतलब पानी कम लगता है। यूजुअली मैं ये इसका रात को यूज करती हूँ, सोने के पहले ये मशीन लगा के मैं इको मोड पे लगा के, साइकिल पे लगा के जाती हूँ। नेक्स्ट है टर्बो। ये साइकिल में तब यूज करती हूँ जब मुझे लगता है कि बर्तन थोड़ा गंदा है, सो ये ज्यादा एनर्जी और पानी लेता है। इस साइकिल को लगभग 1.5 से 2 घंटे लगता है। ये छोटे छोटे स्टार्स आप जो देख रहे हो, ये एक्स्ट्रा फंक्शंस दिए गए हैं। अगर ये मुझे यूज करने हैं तो मुझे इनके ऊपर जो टच स्क्रीन वो 3 सेकेंड्स के लिए होल्ड करना है। नेक्स्ट एक्सप्रेस साइकिल। एक्सप्रेस साइकिल रन करने के लिए टर्बो बटन 3 सेकेंड्स होल्ड करना है, जिससे ये साइकिल एक्टिवेट होती है। ये क्विक क्लीन करने की साइकिल है, जहां आपको पता है कि बर्तन इतने गंदे या सॉइल नहीं है तो आप एक्सप्रेस यूज कर सकते हो। इसके साथ आप एक्स्ट्रा ड्राई ऑप्शन यूज कर सकते हो, जो बर्तन ड्राई करने के लिए मदद करता है। यूजुअली डिटर्जेंट टैबलेट रिकमेंड नहीं की गई है। ये एक्सप्रेस साइकिल होने के कारण क्विक वॉश होता है, जिसके कारण कभी आपको डिटर्जेंट दिख सकता है बर्तनों में। नेक्स्ट है रिंस साइकिल। रिंस साइकिल रन करने के लिए इको बटन 3 सेकेंड्स होल्ड करना है, जिससे ये साइकिल एक्टिवेट होती है। ये साइकिल मैं तब यूज करती हूँ जब मुझे बर्तन सिर्फ धो के लेने हैं। नेक्स्ट है मशीन क्लीन। ये साइकिल मशीन अंदर से क्लीन करने के लिए होती है, जहां आपको मशीन खाली रखनी है, कोई बर्तन नहीं रखना है। इसमें अलग से क्लीनिंग एजेंट यूज करना पड़ता है। ये मशीन क्लीन करता है, गंदी स्मेल हो या स्पॉट्स हो या कोई जूता खाना हो, वो सब निकाल देता है। इसको हमें टाइम टू टाइम यूज करना चाहिए, ताकि अपनी जो मशीन है वो अच्छे से मेंटेन रहे। जो आप आइकन देख रहे हैं डाउनलोड साइकिल,
ये आप कस्टमाइज प्रोग्राम सेट कर सकते हो। यहाँ डिस्प्ले पे आप देख सकते हो P1 आ रहा है, मतलब प्रोग्राम 1 हैज़ बीन सेट। आप कैसे भी कॉम्बिनेशंस में एक प्रोग्राम सेट करके रख सकते हो। नेक्स्ट आया है, ये आप जो देख रहे हैं डिस्प्ले, डिजिटल डिस्प्ले है। ये आपको एस्टिमेटेड साइकिल टाइम आपको बताता है, जब मशीन चालू होती है तब कितना टाइम बाकी है ये भी डिस्प्ले बताता है। उसके ही बाजू में आप ये जो छोटा ब्लिंक देख रहे हो, ये रीन्स 8 आइकॉन है। ये रीन्स लेवल बताता है, अगर लो होता है तो ये फ्लैश होते रहता है। देखिए अभी जो फ्लैश हो रहा है बिकॉज मेरा रीन्स लेवल जो है वो कम है, इसलिए वो फ्लैश हो रहा है। उसके ही नीचे आप ये जो आइकन देख रहे हो, ये मशीन क्लीन आइकन है। ये भी एवरी 30 साइकिल्स के बाद ये फ्लैश होता है। ये एक रिमाइंडर है हमारे लिए जहां आपको मशीन क्लीन करनी है। नेक्स्ट ये जो आइकन है ये वाईफाई का आइकन है। जब मशीन इंटरनेट से कनेक्टेड होती है तो ये आइकन की फ्लैश होती है। उसके ही नीचे है सॉल्ट रिफिल आइकन है। ये आइकन फ्लैश होता है जब सॉल्ट लेवल कम है और ये ऑटोमेटिकली शट होता है जैसे ही आप सॉल्ट रिफिल करते हो। चलिए देखते हैं अभी एफिशिएंसी ऑप्शन, जहां हमें ड्वेल जोन, हाफ लोड, एनर्जी सेवर, ये हमें आइकन्स दिख रहे हैं। ड्वेल जोन में क्या होता है, स्प्रे इंटेंसिटी सेट होती है, जहां अपर स्प्रे जो है वो सॉफ्ट और लोअर स्प्रे है वो स्ट्रॉन्ग सेट करता है। इसलिए ज़्यादा सॉइल्ड बर्तन है लाइक प्लेट्स है, कढ़ाइयाँ है, ये हम लोअर रैक में रख सकते हैं और हमें बेस्ट रिजल्ट दिखता है। नेक्स्ट आइकन है हाफ लोड। अगर आपके बर्तन कम है, आपको अपर ट्रे में ही बर्तन रखने हैं तो ये अपर एरो है। अगर आपको लोअर ट्रे में रखने हैं तो लोअर एरो है। इसमें यूजुअली अगर आप डिटर्जेंट पाउडर यूज़ करें तो अच्छा है, बिकॉज अगर आप टैबलेट यूज़ करते हो तो टैबलेट्स काफ़ी वेस्ट होने के चांसेस है। ये है नेक्स्ट एनर्जी सेवर। जैसे इसका नाम है, ये एनर्जी सेव करता है। तो कैसे करता है, जहां वॉश और रिंस टेम्परेचर को कम करता है, इस तरह से एनर्जी सेव होती है। उसके बाद आप ये नीचे देख सकते हो कंट्रोल लॉक। हाफ लोड और एनर्जी सेवर को अगर आप दोनों को एक साथ प्रेस करते हो तो आप डिस्प्ले में देख सकते हो CL, दैट इज कंट्रोल लॉक। ये सेम एज चाइल्ड लॉक के जैसे ही होता है और इस डिस्प्ले मोड में आप CL देख सकते हो। ये कैसे है, जब मशीन आप स्टार्ट करते हो उसके बाद अगर कोई टच हो जाता है डिस्प्ले में और कोई एडिशनल ऑप्शंस प्रेस ना हो जाए या स्टार्ट ना हो जाए, उसके लिए है। बट एक चीज़ याद रखना, ये कंट्रोल पैनल लॉक करता है मगर डोर लॉक नहीं करता है। अब देखते हैं ये स्टीम आइकन, ये फंक्शन क्या करता है, ये स्टीम ऐड करने के लिए यूज़ करता है जो वॉश परफॉर्मेंस इम्प्रूव करता है। नेक्स्ट है हाई टेम्परेचर, जहाँ आपके रिंस का जो वॉशिंग का पानी का टेम्परेचर हो वो इंक्रीज करता है एंड इंक्रीज करने के वजह से ये क्लीनिंग इम्प्रूव करता है। ये है एक्स्ट्रा ड्राई का फंक्शन, जहाँ अगर आपको बर्तन पूरे ड्राई चाहिए, कंप्लीटली ड्राई चाहिए, जहाँ एक बूंद भी ड्रॉप नहीं चाहिए, ऐसे वक्त आपको एक्स्ट्रा ड्राई का यूज़ होता है, ये फंक्शन का यूज़ होता है। ये फंक्शन यूज़ करने के बाद आप इमीडिएटली बर्तन निकाल के इमीडिएटली यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है डिले स्टार्ट, जहां आपको मशीन एक टाइम पे सेट करनी है कि आपको मशीन 3 घंटे के बाद लगानी है, 4 घंटे के बाद चालू करनी है, तो उसके हिसाब से आप ये डिले स्टार्ट ऑन कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ डिस्प्ले पे 1 मीन्स 1 आवर से डिले हो चुका है। जैसे मैं उसको प्रेस करते जाऊंगी 2 आवर्स से डिले हुआ है, 3 आवर्स से डिले हुआ है, 4, ऐसे आप 12 घंटे के लिए डिले कर सकते हो। सो ये मशीन ऑटोमेटिकली, अगर मुझे चाहिए 5 घंटे के बाद मशीन स्टार्ट हो तो मैं ये 5 सेट करके रख दूंगी और 5 आवर्स के बाद ऑटोमेटिकली मशीन अपने आप स्टार्ट हो जाएगी। ये साइकिल आप कहाँ यूज़ कर सकते हो, ये फंक्शन आप कहाँ यूज़ कर सकते हो, जहाँ पानी टाइम टू टाइम आता है। हाँ, अगर सुबह 9 बजे पानी आता है या 11 बजे पानी आता है, आपको पता है आपके यहाँ 11 बजे पानी आने वाला है, तो उसके हिसाब से सुबह 9 बजे आप 11 बजे का टाइमिंग 3 या 4 घंटे का टाइमिंग सेट करके ही रख देंगे, तो ऑटोमेटिकली जैसे पानी आएगा मशीन स्टार्ट हो जाएगी। ये स्टार्ट फंक्शन है, जहां आप मशीन एक बार रेडी हो, आपने बर्तन रख दिए हैं, आपने डिटर्जेंट टैबलेट रखी है, रिंस का सब रखा है, उसके बाद आप डोर बंद करके
आपने साइकिल सेलेक्ट कर लिए, ऑप्शन सब सेलेक्ट करने के बाद आप स्टार्ट बटन प्रेस करते हो, जो हमारी मशीन स्टार्ट हो जाती है। अगर ये स्टार्ट बटन हम एक 4 मिनट्स में प्रेस नहीं करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली मशीन बंद हो जाती है। तो चलिए देखते हैं ऑटो प्रोग्राम के साथ हमारे कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है। ऑटो साइकिल है, उसके साथ हम बहुत एफिशिएंसी के जितने भी प्रोग्राम्स है, ऑप्शंस है, वो हम यूज़ कर सकते हैं। परफॉर्मेंस के जितने भी ऑप्शंस है वो हम यूज़ कर सकते हैं। इंटेंसिव साइकिल में हम एफिशिएंसी में सिर्फ ड्वेल जोन और हाफ लोड का ही ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ परफॉर्मेंस प्रोग्राम में हम स्टीम, हाई टेम्परेचर, ड्राई, एक्स्ट्रा ड्राई और डिले स्टार्ट, ये सभी परफॉर्मेंस ऑप्शंस हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट कम डेलिकेट में क्या यूज़ कर सकते हैं। डेलिकेट साइकिल में हम एफिशिएंसी प्रोग्राम से सिर्फ हाफ लोड और एनर्जी सेवर यूज़ कर सकते हैं। बाकी परफॉर्मेंस ऑप्शन में हम स्टीम यूज़ कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ड्राई यूज़ कर सकते हैं और डिले स्टार्ट यूज़ कर सकते हैं। रिफ्रेश साइकिल में हम एफिशिएंसी ऑप्शन नहीं यूज़ कर सकते हैं। परफॉर्मेंस ऑप्शन में सिर्फ हम स्टीम, एक्स्ट्रा ड्राई और डिले स्टार्ट यूज़ कर सकते हैं। इको में हम एफिशिएंसी ऑप्शन सभी यूज़ कर सकते हैं और परफॉर्मेंस ऑप्शंस भी सभी यूज़ कर सकते हैं। टर्बो साइकिल में हम एफिशिएंसी ऑप्शन में सिर्फ ड्वेल जोन यूज़ कर सकते हैं और परफॉर्मेंस ऑप्शंस में हम सभी ऑप्शंस यूज़ कर सकते हैं। एक्सप्रेस साइकिल में एफिशिएंसी ऑप्शंस में से हम सिर्फ ड्वेल जोन यूज़ कर सकते हैं और परफॉर्मेंस ऑप्शंस में सिर्फ हाई टेम्परेचर, एक्स्ट्रा ड्राई और डिले स्टार्ट यूज़ कर सकते हैं। रिंस साइकिल में हम एफिशिएंसी ऑप्शन नहीं यूज़ कर सकते, वेरेस परफॉर्मेंस ऑप्शन है उसमें सिर्फ डिले स्टार्ट हम यूज़ कर सकते हैं। मशीन क्लीन में भी हम सिर्फ डिले स्टार्ट यूज़ कर सकते हैं। डाउनलोड साइकिल में भी हम सिर्फ डिले स्टार्ट यूज़ कर सकते हैं। जो एनर्जी सेवर ऑप्शन है वो हाई टेम्परेचर और एक्स्ट्रा ड्राई ऑप्शन के साथ अवेलेबल नहीं है। आई होप आपको ये फंक्शन समझ आए होंगे।